साथियों, आज मौसी ने सोचा क्यों ना एक बेड बनाई जाए, क्योंकि मित्रों आज मेरी दीदी के पतिदेव प्यारे जीजा जी आने वाले हैं। पर हमारे पास जीजा जी के लिए कोई अच्छा बेड नहीं है, क्योंकि मित्रों हमारे जीजा जी काफी मजाकिया हैं और वह मजाक मजाक में ही हमारी इतनी बेइज्जती कर देंगे कि हमें पता भी नहीं चलेगा। बस इसी कारण मैं और मौसी जल्दी जल्दी बेड को बनाने लगते हैं, क्योंकि मित्रों दादी कहती है जीजा प्रकृति द्वारा दिया एक अनमोल रतन है, जो हमारे सुख में हो या ना हो पर दुख में हमेशा हमारे साथ खड़ा रहता है। वैसे अब हमारी प्यारी बेड बस बनने ही वाली है, पर उसे देखने से पहले आप माँ और कार में से किसे चूज करोगे? माँ को चूज करने वाले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि माँ के आगे इस कार की क्या ही वैल्यू। तो फाइनली मित्रों, आपको यह बेड कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताएं।